नमाज में जो हम अल-फातिहा पढ़ते हैं दिन में इतनी बार क्या ये सिर्फ कुछ अल्फाज हैं जो हम दोहरा देते हैं hmm. या इसके पीछे कुछ बहुत गहरा कोई कोई जाती ताल्लुक छुपा हुआ है जी ये सवाल बहुत अहम है क्योंकि एक हदीसी कुत्सी है जिसने मेरे लिए तो नमाज का पूरा तजुर्बा ही बदल दिया अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान आधा आधा तकसीम कर लिया बिल्कुल तो इसका मतलब तो ये हुआ की ये कोई आम दुआ नहीं ये एक बर रास्त मुकालमा है एक डायलॉग है जी अल्लाह और बंदे के दरमियान हम एक आयत पढ़ते हैं और अर्श के ऊपर से उसका जवाब आता है आज हम इसी मुकालमे की गहराई में उतरते हैं और कोशिश करते हैं कि इस जवाब को महसूस कर सकें। आपने गुफ्तु का आगाज बिल्कुल सही जगह से किया है ये सूरत कुरान का गेटवे है इसका दीपाचा है सही और इसकी अजमत का अंदाजा तो आप बस इसके नामों से ही लगा लेना इसे उम्मुल किताब यानी कुरान की माँ कहा जाता है कुरान की माँ जी क्योंकि पूरे कुरान का जो समंदर है उसका खुलासा उन सात आयात के कोजे में बंद है सुबह इसे अश्फिफा भी कहते हैं यानी शिफा और सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूह और दिल की बीमारियों के लिए और असब अल मसानी भी तो कहते हैं जी असब अल मसानी यानी वो सात आयत जो बार बार दोहराई जाती हैं लेकिन सबसे दिलचस्प तस्वर ये है कि सूरत फातिहा बंदे की तरफ से एक जामे दुआ है एक सवाल की तरह बिल्कुल एक सवाल हाँ, एक पुकार हाँ, और बाकी पूरा कुरान, सूरत-ul-बकरा सूरत-ul-नास से लेकर सूरत तक, इसी एक दुआ का तफसीली जवाब है। ये ही ज़हन खोल देता है कि हम सवाल करते हैं और जवाब में अल्लाह हमें पूरा कुरान अदा कर देता है जी हाँ तो आइए इस मुकालमे का आगाज वहीं से करते हैं जहाँ से अल्लाह ने हमें सिखाया है पहली आयत अल्हमदुल्ला रब तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, जो तमाम जहानों का रब है हम अपनी बात का आगाज अल्लाह की हमद से करते हैं तो हमद में ऐसी क्या खास बात है एक बहुत ही बारीक और खूबसूरत फर्क है देखें, शुक्र का ताल्लुक होता है किसी नेमत से किसी फायदे से अच्छा मुझे अच्छी नौकरी मिली मैंने शुक्र अदा किया सेहत अच्छी है शुक्र अदा किया लेकिन हमद हमद इससे कहीं ज्यादा वसी है वो कैसे हम का ताल्लुक नेमत से नहीं अल्लाह की जात से है उसकी सिफात से उसकी खूबसूरती और अजमत के एतराफ से हम तो उस वक्त भी की जाती है जब बजाहिर कोई नेमत नजर ना आ रही हो वाह क्योंकि अल्लाह की जात खुद हमद के लायक है तो जब हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो हम सिर्फ ये नहीं कह रहे कि ए अल्लाह तेरे तोहफों का शुक्रिया बल्कि ये कह रहे हैं कि ए अल्लाह तू जैसा है उस पर तेरी तारीफ है ये तो बहुत दिलचस्प बात है तो क्या इसका मतलब ये है कि जब हम मुश्किल में हो और कोई जाहिरी नेमत ना भी दिख रही हो तब अल्हम्दुलिल्लाह कहना वो ईमान का सबसे बड़ा इजहार है बिल्कुल यही तो कमाल है मुश्किल में अल्हम्दुलिल्लाह कहना इस बात का इकरार है कि मेरा भरोसा हालात पर नहीं बल्कि उस रब पर है जो इन हालात का खालिक है सही और फिर देखें इसके फौरन बाद क्या आता है रबिल आलमीन तमाम जहानों का रब जी जब मैं रबिल आलमीन कहती हूँ तो मेरा जहन अक्सर बस इसी सारे इंसानों और जानवरों तक जाता है और ये लफ्ज इससे कहीं ज्यादा वसी है यानी ये गैलेक्सियों ब्लैक होल्स और वो मखलूक़त जिनका हमें इल्म तक नहीं सबका रब बिल्कुल यही तो इस लफ्ज़ की वसत है रब का मतलब सिर्फ पालने वाला नहीं है रब का मतलब मालिक भी है आका भी तरबियत करने वाला और हर चीज को उसके कमाल तक पहुंचाने वाला भी है और आलमीन आलमीन आलम की जमा है यानी हर वो चीज़ जो अल्लाह के सिवा मौजूद है तो जब हम यह आयत पढ़ते हैं तो हम गोया पूरी कायनात की नुमाइंदगी करते हुए अल्लाह की हमद बयान कर रहे होते हैं जैसे हम उस कायनाती कोरस का हिस्सा बन गए हों जिसमें हर जर्रा अल्लाह की तस्बी कर रहा है क्या खूब कहा आपने और यही वो लम्हा है जब अल्लाह का जवाब आता है हदीस के मुताबिक जब बंदा ये कहता है तो अल्लाह फरमाता है हमे दनी अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की जरा सोचिए कायनात का रब हमारे अल्फाज को सुनकर ये जवाब दे रहा है इस एहसास से ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं बिल्कुल और उस अजीम तस्वर के फौरन बाद दूसरी आयत आती है अर्रहमान जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है जी रब्बुल आलमीन जैसी अजीम और हैबत वाली सिफत के फौरन बाद दोबारा रहमत का जिक्र मुझे हमेशा इस तरतीब ने सोचने पर मजबूर किया है ऐसा क्यों है कायनात के बादशाह का तारुफ करवा कर फौरन उसकी रहमत क्यों याद दिलाई जा रही है इस तरतीब में एक बेमिसाल नफसियाती और रूहानी हिकमत है जब आपको बताया जाए कि आपका ताल्लुक पूरी कायनात के मालिक से है तो दिल में एक हैबत पैदा हो सकती है है ना? जी एक जलाल का एहसास शायद थोड़ा सा खौफ भी तो अल्लाह ताला ने फौरन बाद अर रहमान और रहीम कहकर उस हैबत को मोहब्बत और उम्मीद में बदल दिया पैगाम ये है कि हाँ वो तमाम जहानों का मालिक है लेकिन वो कोई जाबिर बादशाह नहीं बल्कि उसका बुनियादी तारफ ही रहमत है बिल्कुल उसका जलाल उसकी रहमत के तबे है और ये दो अलग अलग लफ्ज क्यूँ अर रहमान और अर रही इनमे कोई खास फर्क है जीमा ने इस पर बहुत खूबसूरत बात की है अर रहमान के वजन में एक जोश और वसत है ये अल्लाह की वो हमागी रहमत है जो इस दुनिया में हर एक के लिए है मोमिन काफिर इंसान हैवान सब लिए अच्छा लेकिन अर रहीम में एक तसलसुल है एक इस्तिकत अल्लाह की वो खास और दायमी रहमत है जो आखिरत में सिर्फ और सिर्फ ईमान वालों के लिए होगी तो हम दुनियावी रहमत के भी मोहताज है और उखरवी रहमत के भी उम्मीदवार है बिल्कुल और इस आयत के जवाब में अल्लाह फरमाता है अब्दी। मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की जी यानी मेरी शान बयान की पहले हमद फिर सना पहली दो आयात में हमने अल्लाह की तारीफ और रहमत को महसूस किया लेकिन फिर अचानक लहजा बदल जाता है मालिक योम दीन बदले के दिन का मालिक हम्म, रहमत के फौरन बाद एक बहुत ही तस्वुर नहीं है आपका यह महसूस करना बिल्कुल है। है, एक झटका सा लगता है। लेकिन ये खौफ दिलाने के लिए नहीं, बल्कि इंसाफ और उम्मीद दिलाने के लिए है इंसाफ और उम्मीद वो कैसे जरा सोचिए अगर इस दुनिया में हर जुल्म और नाइंसाफी का कोई हिसाब ही ना हो तो जिंदगी कितनी बेमाना हो जाए ये आयत इस बात की जमानत है कि एक दिन आएगा यौमुद्दीन जजाओ सजा का दिन जी जब हर अमल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा उस दिन की मुकम्मल बादशाहत सिर्फ अल्लाह की होगी ये आयत हमारी जिंदगी को एक मकसद देती है ये बताती है कि तुम्हारा कोई अमल रायगा नहीं जाएगा न अच्छा ना बुरा बिल्कुल ये हमें एक जिम्मेदार जिंदगी गुजारने की तरगीब देती है तो ये दरअसल अल्लाह की रहमत ही का एक और पहलू है इंसाफ की सूरत में क्या बात है बिल्कुल ये अल्लाह के जमाल यानी मोहब्बत और जलाल यानी अजमत का एक बेहतरीन तोजन है वो सिर्फ मेहरबान नहीं वो आदिल भी है और जब बंदा उसकी इस कामिल बादशाहत का इकरार करता है तो अल्लाह का जवाब आता है मज्जदनी अब्दी यानी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की अब तक के तीन आयत में बंदे ने अल्लाह को गायब के सीगे में याद किया और फिर मुकालमा का रुख यक्सर बदल जाता है जी अब बंदा ब्राह रास्त अल्लाह से मुखातिब होता है और ये आयत तो जैसे सूरत का दिल महसूस होती है इया का नाबुदू का नस्त हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं यहाँ गुफ्तगु का अंदाज बदलने में क्या हमत है ये सूरत का मरकजी नुकता है वो महवर जिसके गिर्द बाकी तमाम आयात घूमती हैं पहले बंदे ने अल्लाह की सिफात को पहचाना उसकी अजमत को तस्लीम किया और जब दिल अल्लाह की मारिफत से भर गया तो पुकार उठा इया का यानी ए अल्लाह सिर्फ तू ही है अच्छा यहाँ अरबी ग्रामर का एक छोटा सा उसूल इस आयत को इनकलाबी बना देता है आमतौर पर न अबुका भी कहा जा सकता था लेकिन का, यानी सिर्फ तेरी ही को पहले लाया गया है इससे क्या फर्क पड़ता है जबान के इस इसलोब से हसर पैदा होता है यानी मतलब कि हमारी इबादत का मरकज सिर्फ और सिर्फ तेरी जात है और कोई नहीं ये तो हर किस्म की गुलामी से आजादी का ऐलान है यही तो तौहीद की असल रूह है ये इंसान को हर झूठे खुदा की गुलामी से आजाद करता है चाहे वो इंसानों की गुलामी हो अपनी ख्वाहिश की दौलत की शोहरत की बिल्कुल और जब इंसान ये अजीम दावा करता है कि मैं सिर्फ तेरा बंदा हूँ तो उसे फौरन अपनी कमजोरी का एहसास होता है कि मैं ये दावा निभा कैसे पाऊंगी इसीलिए वो फौरन कहता है वह ईया का नस्त और इस दावे को निभाने के लिए मदद भी सिर्फ तुझे मांगता हूँ और यहाँ मैं नहीं हम का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है हम इबादत करते हैं हम मदद मांगते हैं इसमें क्या पैगाम है इसमे इज्तमायत के एक गहरा सबक है जब हम नमाज में खड़े होते हैं तो हम अकेले नहीं होते अच्छा? हम पूरी उम्मत मुस्लिम की नुमाइंदगी एक हमारी मंजिल एक है जी और इस आयत आरोप अल्लाह का जवाब वो तो सबसे खास और मोहब्बत भरा है अल्लाह फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है और मेरे बंदे के लिए वही है जो उसने मांगा गोया अब अल्लाह कह रहा है अब मांगो क्या मांगते हो और अब बंदा अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी दुआ मांगने के लिए तैयार है बिल्कुल और वो दुआ क्या है एह सिरातल मुस्तकीम हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे दुनिया की तमाम नियमतों को छोड़कर रिस्क सेहत कामयाबी सबसे बड़ी दुआ हिदायत की क्यों मांगी गई क्योंकि हिदायत ही तो तमाम कामयाबियों की जड़ है अगर रास्ता ही सीधा ना हो तो इंसान जितनी भी तेज़ दौड़े मंजिल पर नहीं पहुंच सकता बल्कि मंजिल से और दूर होता जाएगा बिल्कुल रिस्क और सेहत तो काफिर को भी मिल जाते हैं लेकिन हिदायत वो ख़ज़ाना है जो इंसान को दुनिया और आखिरत की हकीकी कामयाबी अता करता है उसकी कोई मिसाल इसे ऐसे समझें जैसे आप जीपीएस इस्तेमाल कर रहे हैं मंजिल सेट है लेकिन हर मोड़ पर जीपीएस आपको बताता है अब दाएँ मुड़े अब सीधा चलें, हिदायत भी ऐसी है। वा, है। वाह, बहुत खूबसूरत मिसाल जिंदगी के हर मोड़ पर हर फैसले में हमें अल्लाह की रहनुमाई चाहिए इसीलिए हम ये दुआ हर रोज हर नमाज में दोहराते हैं और फिर कुरान इस सीधे रास्ते को मुबहम नहीं छोड़ता आखिरी आयात इसकी मुकम्मल वजाहत कर देती है जी अल्लाह ताला ने इस रास्ते को तीन ग्रोहों की मिसाल से वाजे किया ताकि कोई शक बाकी ना रहे पहला रास्ता सिरातल लजीना उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया ये कौन लोग हैं कुरान खुद सूरत निसा में बताता है अम्बिया सिद्दीक और सोलह ये हमारे रोल मॉडल्स हैं यानी वो लोग जिनके पास इल्म भी था और उन्होंने उस पर अमल भी किया बिल्कुल और वो दो ग्रोह कौन से हैं जिनके रास्ते से हम पना मांगते हैं ये बहुत अहम है पहला गुरु है यानी ना के उनका जिन पर गजब किया गया। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जिनके पास इल्म था हक को पहचानते थे लेकिन अपनी जिद तकबर या दुनियावी मफादात की वजह से जानबूझकर उस पर अमल नहीं किया बगैर अमल के गजब का बायस बनता है जी और दूसरा ग्रोह है वल यानी और ना ही गुमराहों का ये वो लोग हैं जो रास्ते से भटक गए लेकिन उनकी वजह जिद नहीं बल्कि जहालत या गुलू थी अमल तो बहुत किया लेकिन सही इल्म के बगैर बिल्कुल तो ये दुआ दरअसल इल्म और अमल के दरम्यान कामिल तोन की दुआ है कि ए अल्लाह मुझे ऐसा इल्म दे जिस पर अमल करूँ और ऐसा अमल करने की तोफीक दे जो तेरे इल के मुताबिक हो जी हाँ और इस अजीम दुआ के आखिर में आमीन कहने की क्या अहमियत है आमीन का मतलब है ए अल्लाह कबूल फरमा। ये सिर्फ एक लफ्ज नहीं बल्कि इस पूरे अहदो पैमान पर एक मोहर है एक तस्दीक की तरह जी जब हम आमीन कहते हैं तो गोया ये कह रहे होते हैं कि ए अल्लाह हमने सीधा रास्ता मांगा है हमने अहद किया है अब तू उसे कबूल फरमा और इस पर कायम रहने की हिम्मत दे सुबह अल्लाह तो आज की गुफ्तु को समेटते हुए हमने ये सीखा की सूरत सिर्फ नमाज का एक हिस्सा नहीं बल्कि ये अल्लाह से हमारे ताल्लुक की बुनियाद है तोहेद का ऐलान है और पूरी जिंदगी गुजारने का एक मुकम्मल नक्शा है बिल्कुल और इस गुफ्तगू के बाद सुनने वालों के लिए दो अमली नुकात हैं। जरूर पहला ये कि अगली नमाज में जब सूरत फातिहा पढ़ें तो हर आयत पर ठहरें और अल्लाह के उस जवाब को अपने दिल में महसूस करने की कोशिश करें जब आप कहें अर रहमान रहीम तो एक लम्हे के लिए सोचें कि अल्लाह कह रहा है मेरे बंदे ने मेरी शान बयान की जी ये अमल नमाज में वो खुशब पैदा करेगा जिसकी हम सबको तलाश है और दूसरा सबक दूसरा ये कि अपनी जिंदगी का रोजाना जायजा लें कि हम इन तीन रास्तों में से किस पर हैं क्या हमारा रवैया इनाम याफ्ता लोगों जैसा है या खुदाना खासा हम इल्म के बावजूद अमल से गाफिल होकर मकजूब वाला रवैया अपनाए हुए ये, ये वाकई गहरे गौर वु और आज के लिए एक हतमी गौर तलब नुकता छोड़ कर जाना चाहूंगी जरूर हम सब नमाज में खड़े होकर बज़ाहिर आसानी से एक बहुत बड़ा दावा कर देते हैं इया का नाबुदू हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं बहुत बड़ा दावा है तो आज का हतमी सवाल ये है कि क्या नमाज से बाहर हमारी अमली ज़िंदगी हमारा वक्त किसकी ग़ुलामी में गुज़रता है हमारी वफादारियां किसके लिए हैं हमारा कारोबार हमारे ताल्लुकात क्या वो वाकई इस अजीम दावे की गवाही देते हैं या उसकी तरदीद करते हैं फातिहा हमें अल्फाज देती है बाकी ज़िंदगी उसकी तफ़सीर है सवाल यह है कि हमारी जिंदगी उसकी कैसी तफसीर बन रही है